पाच्छे परियाई वाची शब्द अरे पत्थर की कुलाडी पत्थर का हथोडा ये सब पाशान युक के आउजार एवम हथियार है पाशार काल में क्या सब पत्थर की चीज़े ही होती थी पाशान को पत्थर भी कहते हैं और उस समय में पत्थर की चीजों के प्रयोग के कारण ही इसका नाम पाशान युक पड़ा पत्थर को पाशान के अतिरिक्त पाहन, प्रस्तर, उपल और अश्म भी कहते हैं इसी प्रकार समय युक काल तीनों का अर्थ एक है अर्थात ये समानार्थक या परियाईवाची शब्द हैं अतह हम कह सकते हैं समान अर्थ का ग्यान कराने वाले शब्दों को समानार्थी या परियाईवाची शब्द कहते हैं अर्थात जो अनेक शब्द एक अर्थ का ग्या उन्हें परियाईवाची कहते हैं। किन्तु नाले में बहते पानी को जल नहीं कहा जाता और पूजा आदी में प्रयोग किये जाने वाले पवित्र जल को पानी या नीर नहीं कह सकते। अम्रित पियुश अमिय सुधा सोम सुर्भोग। अंधकार तिमिर अंधेरा तम तमिय। अहंकार दंब घमंड दर्प अभिमान। अतिथी अभ्यागत आगंतुक पाहुना महमान। आकाश नभ गगन आसमान अनंत व्योम शुन्य। आनंद हर्ष उल्लास प्रसन्नता खुशी आमोद। इच्छा चाह, कामना, लालसा, अभिलाशा, आकांशा। इश्वर भगवान, परमात्मा, प्रभु, ईश, परमेश्वर, जगदीश। उन्नती उत्थान, विकास, प्रगती, उतकर्ष, अभ्युदै। किनारा, तट, कगार, कूल, तीर, पुलिन। गणेश, गजानन, विनायक, लंबूदर, गणपती, एकदंत, विगनेश। कपड़ा, वस्त्र, पट, चीर, वसन, अंबर। गंगा, देवनदी, सुर्सरिता, भागीरथी, जान्वी, मन्दाकिनी, अलकनन्दा। जल, नीर, वारी, अंबु, तोय, पय, सलिल। तालाब, सर, सरोवल, ताल, जलाशे, तडाग, पुशकर, नदी, सरिता, तरंगिनी, सलिला, तटिनी, निर्जरिनी, नौकर, दास, सेवक, अनुचर, परिचारक, भृत्य, पक्षी, पंची, खग, विहग, द्विज, पकेरु, पतंग, पतनी, भार्या, ग्रिहनी, अर्ध जीवन संगिनी, पवन, वायु, हवा, समीर, अनिल, मारुत, वात, पुत्री, बेटी, सुता, आत्मजा, तनया, तनुजा, पत्ता, पत्र, पर्ण, पात, दल, किसले, बिजली, चपला, चंचला, दामिनी, तडित, सोदामिनी, भंवरा, ब्रमर, अली, भोरा, मधुप, मध भिका, धात्री, जननी, मृत्यु, निधन, मरण, मौत, देहावसान, शरिरांत, रात, रात्री, रैन, निशा, रजने, यामिनी, विभावरी, राजा, नरेश, नृप, भूप, भूपती, महिपती, सम्राट, शत्रु, रिपु, वैरी, अरी, अराती, दुश्मन, सोना, स् पुद्र, जलधी, वारिधी, रतनाकर, जलनिधी, अंबुधी, सिह, शेर, हरी, केहरी, केसरी, मृगराच, वनराच, मृगपती, स्त्री, नारी, कांता, रमिनी, कामनी, महिला, औरत, वनिता, याद रखें, एक ही अर्थ को बताने वाले अर्थात, एक समान अर्थ वाले ज जिस कारण एक शब्द के अस्थान पर दूसरे परियावाची शब्द का प्रयोग नहीं किया जा सकता है।